आईपीएल 2026 में पहला मैच आरसीबी और हैदराबाद के बीच होगा। तो चलिए इन दोनों टीमों के प्लेइंग 11 का कंपैरिजन करते हैं। विराट कोहली वर्सेस ट्रेविस हेड 1 पॉइंट्स विराट कोहली। फिल सॉल्ट वर्सेस अभिषेक शर्मा 1 पॉइंट्स अभिषेक शर्मा। वेंकटेश अय्यर वर्सेस ईशान किशन 1 पॉइंट्स ईशान किशन। रजत पाटीदार वर्सेस लियाम लिविंगस्टन 1 पॉइंट्स पाटीदार। जितेश शर्मा वर्सेस हेनरिक क्लासन 1 पॉइंट्स हेनरिक क्लासन। रोमारियो शेफर्ड वर्सेस नीतीश रेड्डी 1 पॉइंट्स रोमारियो शेफर्ड। मंगेश यादव वर्सेस पैट कमिंस 1 पॉइंट्स पैट कमिंस। कुणाल पांड्या वर्सेस कमेंडू मेंडिस 1 पॉइंट्स कुणाल पांड्या। भुवनेश्वर कुमार वर्सेस हर्षल पटेल 1 पॉइंट्स भुवनेश्वर कुमार। जॉस हेजलवुड वर्सेस जयदेव उनटकट 1 पॉइंट्स हेजलवुड। एंड सुयश शर्मा वर्सेस एडम जैम्पा 1 पॉइंट्स एडम जैम्पा। सो आरसीबी को मिला है 6 पॉइंट एंड एसआरएच को